अब इसको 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 चला के देखा जाए, चला के। ये चला के देखा जाए। हाँ हाँ। कैसे चल रहा है। अरे ये चल रहा है। बैक करो तो। आजा आजा आजा। तो इसमें बैटरी कम लगी है, ये थोड़ा धीरे चलेगी। इधर ला वंश। थोड़ी देर चलाने के बाद पता चला अरे ये काला काला क्या हो गया इसमें? पता नहीं कैसे था। अच्छा, इसका फुल स्पीड दिखाओ, फुल स्पीड। देखा जाए। अच्छा, इसका फीचर्स देखो। इसके अंदर मोटर बदलने के लिए यहाँ पर कंपार्टमेंट दिया है जिसको निकाल सकते हैं। लेकिन अच्छा। मैं निकालूंगा नहीं। और ये लाइट जल बंद हो गया क्या? हाँ, यहाँ अच्छा, पर ये लाइट सब्सक्राइब आप कीजिएगा ऐसी और वीडियो